डॉक्टर साहब, मुझे लगता है खांसी एक बीमारी है। नहीं, खांसी अपने आप में बीमारी नहीं है। ये एक सिग्नल है जो बताता है कि शरीर में कुछ दिक्कत हो रही है। ये मोस्टली इन बीमारियों में होती है, जैसे खांसी, सर्दी, जुकाम, एलर्जी, इन्फेक्शन, अस्थमा, न्यूमोनिया, टीबी और कभी कभी एसिड रिफ्लक्स गैस्ट्रिक डिजीज में भी हो सकती है। फिर मुझे क्या करना चाहिए? अगर खांसी लंबी चले, खून के साथ हो या सांस लेने में दिक्कत हो तो तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। याद रखिए, खांसी एक सिम्टम है, इसे इग्नोर मत कीजिए।